दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल रहस्य में। दोस्तों आज हम ऐसी जगह पे हैं जहाँ की दोस्तों कहानी है यहाँ के लोग जो बताए हैं। दोस्तों एक रेलवे ट्रैक है दोस्तों, इधर ये आप देख रहे हैं पुलिया, इसके नीचे से भी रास्ता है और बगल से भी एक रास्ता है, लेकिन वो चारों रास्ता नहीं है। दोस्तों बताते हैं इस पुलिया के नीचे एक औरत जा रही थी, लेकिन इसके नीचे काफ़ी पानी था। वो पानी के बचने से वो पानी के नीचे नहीं गई, क्योंकि पानी के नीचे पुल नीचे काफ़ी पानी इकट्ठा था। वो इस ऊपर से इधर से वो औरत इधर से ऊपर आई, लेकिन ऊपर आवाज़ आ रही है, आवाज़ खतरनाक आवाज़ है। दोस्तों जब वो औरत इधर से ऊपर चढ़ी, अचानक ट्रेन आ गई और उसी ट्रेन से कट के उसकी मौत हो गई। दोस्तों जो यहाँ के लोग आते हैं उसी की आत्मा अभी भी यहाँ देखी जाती है, कई लोग उसको देखे भी। आवाज़ है खतरनाक जानवर की आवाज़ है। दोस्तों हम पहले आपको दिखा दें जो यहाँ का रास्ता है। अभी तो पानी नहीं है, अभी रास्ता तो सही है, सिर्फ बारिश समय में वहाँ पानी जब इकट्ठा होता है। और इधर से ऊपर चली थी, रास्ता दोस्तों भाई दोस्तों यही पुली है जो कि अभी रास्ता चालू है, लेकिन बारिश समय में इसमें पानी हो जाता है, इसलिए वो औरत ऊपर से गई थी और उसी की आत्मा आज भी यहाँ। जो यहाँ के लोग हैं काफ़ी डर जाते हैं। शाम के बाद इस पे कोई नहीं आता है, इस रोड से 7 बजे के बाद आते हैं इस रोड पे कोई नहीं। आज भी हमारे साथ है अनिल भाई कैमरे पे। दोस्तों वो आत्मा इसी इर्द गिर्द में घूमती है और बताते हैं कि कई लोग उसको देख के डर भी गए हैं इधर। और कुछ आवाज़ आ रही है।
इधर क्या है? ये कौन है? कौन है यहाँ पर? कुछ दिख रहा है। हाँ अरे यार, कुछ सफेद सफेद दिख रहा है साथ जैसा। हाँ, पता नहीं क्या है। हाँ, कुछ वाइट वाइट दिख रहा था। यहीं पर था। हाँ, कुछ ऐसा कैप्चर हुआ ना, कैमरे में कुछ ऐसा सफेद सफेद दिखा है। अच्छा, क्या था? पता नहीं क्या था। बहुत खतरनाक था कुछ। सामने कुछ लग रहा है। वो क्या है? कुछ दिखा यार। हाँ, वही फिर दिख रहा है। कुछ कैप्चर हो रहा है ना। चलो चलो थोड़ा पास चले। कुछ तो है वहाँ। हाँ, चलो चलो चलो। भाई क्या है वो? कुछ सफेद सफेद दिख रहा है। हाँ अभी भी दिख रहा है। हाँ? हाँ, कुछ तो है। हाँ? कुछ तो है। वही आत्मा है जो यहाँ के लोग बताए हैं, जो यहाँ रात में चलो दिखता है। चलो देखे कहाँ है। यहीं पर था। अरे आवाज आ रही है, आवाज आ रही है, आवाज। कहाँ से कुछ आवाज आ रही है यार। हाँ हाँ, भाई आवाज कहाँ से आ रही है? हाँ आवाज आ रही है। हाँ, हाँ, पुलिया है। हम लोग पुलिया के ऊपर हैं एकदम। हाँ,
दिख नहीं रहा है अभी। काफी खतरनाक है। हमें ऐसा लग रहा है किसी पुल के नीचे कुछ दिखा हमें। कहाँ पर? इधर कुछ हमें लगा ऐसे कुछ ख्याल नहीं आ रहा। आवाज़ें कहाँ से आ रही है? ओ भाई, इधर क्या हुआ? हाँ, कोई आवाज आई इधर से। कुछ और ही है ना। हाँ, हमें यहाँ कुछ ऐसा लगा भी ऊपर से कुछ था यहाँ पे। काफी खतरनाक है ये। कुछ दिख नहीं रहा है अभी। बार बार उसकी आवाज़ें सुनाई दे रही है। लगी है। यार यहाँ की एक्टिविटी हो रही है कुछ अजीब ही है। और अजीब ही हो रही है। समझ नहीं आ रहा क्या था होगा। ट्रेन भी आने वाली है क्या? ट्रेन आने वाली है। हाँ, इधर से आएगी। हाँ, दोनों साइड से आ रही है। देखते हैं क्या ट्रेन आने के बाद क्या उसकी कुछ एक्टिविटी होती है क्या। ऐसे भी हो सकता है ना, ट्रेन आने के बाद ही उसकी एक्टिविटियाँ हो सकती है। ऐसा भी हो सकता है। कैसे करना पूरा
कुछ नहीं दिखा। आते हैं जब ट्रेन आती है तो उसकी और कुछ अभी एक ट्रेन और आ रही है। क्योंकि उसका जो मौत हुआ था ट्रेन से कट के हुई थी। और ट्रेन आने के बाद कुछ उसकी अलग ही एक्टिविटी होती है। कुछ दिखाई तो नहीं दिए। रुकेंगे और देखेंगे और एक ट्रेन और आ रही है, तब देखेंगे क्या उसकी कैसे करना है। एक ट्रेन और आ रही है, पूरी तरह से कैसे करना है, क्या उसके आने से कुछ उसका पूरा कैसे करना है। एकदम पूरा कैसे करना है, कुछ अगर दिखता है तो पूरा कैसे करो। कुछ नहीं दिखा। काम करते हैं, चल चलते हैं, छोड़ो। हाँ क्योंकि आज अभी तो कुछ नहीं दिख रहा है। काफ़ी रात हो गई है। फिर आएंगे यहाँ पे, फिर आएंगे हम और देखेंगे